हाँ जी, क्या हाल चाल है। मैं लेके आया हूँ जी अपने भाइयों के लिए आज ऐसे टूल्स जो नॉन वेज बनाने में बहुत उनको हेल्प करेंगे। सबसे पहले जी मीट हैमर, बहुत अच्छी क्वालिटी का अमेज़ोन से मैंने परचेज़ किया भाई, इतनी अच्छी क्वालिटी का ना मज़ा आ गया। उसके बाद है जी एक और ये मीट के लिए ही ये प्रोडक्ट है, मेरे को इसका नाम भूल गया, तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। ये प्लास्टिक बिल्ट है और इसके नीचे जो स्टील के जो बने हुए हैं वो बहुत शार्प हैं और बहुत अच्छी क्वालिटी में। उसके बाद आया जी क्रशर, और ये क्रशर है जी गार्लिक क्रशर। ये मैंने मीशो से ऑर्डर किया था, बहुत अच्छी क्वालिटी का, पूरा स्टेनलेस स्टील है। उसके बाद मैंने मंगवाया जी एक एग बीटर, सो ऑमलेट बनाने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है जी। और इसके बाद एक और प्रोडक्ट है जी नाइफ़, और ये नाइफ़ है स्पेशली मीट के लिए, बहुत अच्छी क्वालिटी है, ये मैंने ऑफलाइन परचेज़ किया था। और इसके बाद एक और पार्सल आता है, इसमें है जी योग सेपरेटर, मतलब कि जो अंडे का येलो पार्ट है उसको सेपरेट करने के लिए एक टूल है, बहुत अच्छी क्वालिटी है, स्टेनलेस स्टील का है। मैंने